हेलो गाइस, तो अभी जापान में हैलोवीन आने वाला है, तो उसकी वजह से देखो स्टोर्स में क्या रौनक है, मतलब मज़ेदार ऐसे चलता है। एंड अभी सबसे मज़ेदार चीज़ है ये देखो, एंड ये देखो, ओए मैं सुंदर एंड सुशील दिख रहा है सारे। तो यस, दिस इज़ इट। लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना, एंड लास्टली बाय बाय।